व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल असरदार घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, खांसी स्वयं में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन ये अन्य कारणों से होती है, जैसे कि शरीर में कफ दोष होना, क्षय रोग होना, वायु नली में सूजन होना, पित्त का बढ़ जाना आदि कई कारणों से खांसी हो जाती है। व्यूअर्स, आज हम आपको सूखी खांसी को दूर करने के बहुत ही घरेलू सरल उपाय बता रहे हैं, लेकिन उससे पूर्व आपसे निवेदन है कि अगर आपने हमारे YouTube चैनल को पूर्व में सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी दबाना ना भूलें, ताकि आगे से हमारे द्वारा नई वीडियो की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे। तो टिप नंबर 1, थोड़ी सी फिटकरी लेकर उसे गर्म करें, फिर उसे पीस कर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में से 20 ग्राम चूर्ण लेकर 250 ग्राम देसी खांड में अच्छी तरह मिक्स कर लें। फिर मिक्सचर की बराबर 30 पुड़ियाँ तैयार कर रख लें। एक पुड़ी रोज रात को सोते समय गर्म दूध के साथ लेने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों, एक बात का विशेष ध्यान रखें कि आपको केवल गर्म दूध के साथ ही पुड़िया लेनी है, गर्म पानी के साथ नहीं। टिप नंबर 2, लौंग भून लें और उसको फिर पीस लें और इस पीसे हुए लौंग को शहद के साथ मिलाकर चाटने से भी सूखी खांसी ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका जीवन मंगलमय हो, आप हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो।